हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। माय नेम इज कमलेश और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रैम को फिजिकली कैसे चेंज किया जाता है और कैसे हमें चेक करना है कि रैम प्रॉपर्ली इंस्टॉल हुई है या नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए आइए शुरू करते हैं। ये मेरा डेल का लैपटॉप है। आपको क्या करना है, आपको सिंपल तरीके से ओपन कर लेना है आपके सॉकेट को। ओपन करने के बाद आपको हल्के हाथों से रैम को प्रेस करना है। रैम के साइड में एक हुक होता है, आप उस हुक को प्रेस कीजिए और धीरे से आपकी रैम ओपन हो जाएगी। दोनों रैम को हम निकाल लेंगे, ठीक है। अब आपको हुक का ध्यान रखना है, रैम का हुक आपको प्रॉपर तरीके से प्रेस करना है। रैम को प्रेस करना है हल्के हाथों से, ठीक है, और धीरे से उसको फिट कर देना है, ठीक है। सेम हम दूसरे रैम पे लगा लेंगे, ठीक है। इससे हमने रैम को फिट कर दिया है। उसको हम चेक करेंगे कि क्या हमारी रैम प्रॉपर फिट हुई है या नहीं। तो उसके लिए हम पीसी को ऑन करेंगे। सबसे पहले आपको माय कंप्यूटर पे जाना है। वहाँ पे आपको राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है। वहाँ पे आपको रैम दिखाई देगी कितनी जीबी रैम है, ठीक है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपकी रैम प्रॉपर्ली इंस्टॉल हुई है या नहीं। तो ये बहुत ही आसान तरीका है रैम को चेक करने का, रैम को रिप्लेस करने का, ठीक है। इस तरीके से आप खुद ही रैम को चेंज या रिप्लेस कर सकते हैं। उसके बाद एंड में आप आपका जो सॉकेट है उसको आप प्रॉपर तरीके से फिट कर लें।